वो मिस्त्री, जी जी सर जी। मैंने जमीन खरीदी है तो मैंने सोचा है घर बना ले। वाह साहब जी, ये तो बड़ी अच्छी बात है। हम 4 भाई हैं और हमें चारों का अलग-अलग कमरा चाहिए सर जी आप फिक्र ही ना करें, जैसा कहेंगे वैसा घर बना देंगे हम। और अम्मी अब्बू का अलग कमरा चाहिए। तो ठीक है, लेकिन जमीन कितने मरले है आपकी? हर भाई की अपनी कार है, 4 कारों की जगह चाहिए। सर जी सब कुछ हो जाएगा, आप फिक्र ना करें, लेकिन ये बताएं कि जमीन कितने मरले में है आपकी? हमारे बच्चों के लिए अलग कमरा चाहिए। सर जी बन जाएगा, लेकिन बताएं तो सही, जमीन कितनी है आपकी? जमीन हम सब भाइयों ने मिल के खरीदी है। हाँ लेकिन कितने मरले में है? अच्छा, जमीन तो 1 मरला है। हाँ सारी बात